So good evening students. So today I am going to discuss about adjoint and inverse of a matrix. This adjoint and inverse of a matrix are the parts of a determinant as well as matrix. ठीक है, यहाँ पे matrix word देख लिया, ऐसा मत सोचो कि तो फिर ये matrix का topic है. No. Adjoint and inverse of a matrix are the parts of matrix and determinants. तो पहले adjoint के बारे में discuss करता हूँ. Adjoint of a matrix जानने के लिए first of all you have to understand what is singular and non-singular matrix. Okay, मैं पहले adjoint of a matrix discuss करूँगा, but before that you should know about singular and non-singular matrix. Now, what is singular matrix? What is singular matrix? सिर्फ सुनो, notes में upload कर दूँगा. Singular matrix का definition, as well as I will give the condition also. A square matrix, capital letter A, is said to be a singular if determinant of A is equal to 0. Okay, this is the condition of singular matrix. Kya hai definition? A square matrix, capital letter A, matrix is always denoted by capital letter. So, a square matrix A is said to be a singular matrix if determinant of A is equal to 0. Okay? But if determinant of A is not equal to 0, then it is called a non-singular matrix. This is the condition of non-singular matrix. Equal to 0 होने से singular matrix, not equal to 0 होने से non-singular matrix. ठीक है? For example, say, A is equal to matrix 2, 1, 6, 3. पहले matrix दिया रहेगा question में. Then only we can find a determinant. ठीक है? So, इसीलिए मैं बोला, adjoint and inverse of a matrix are the parts of a matrix as well as determinants. So, A is given. This is a matrix whose order is 2 into 2. That means it is a square matrix. Yes? So, singular or non-singular matrix होने के लिए वो matrix square matrix ही होना पड़ेगा. Okay, so now we can find the value of this matrix, that is determinant. So, determinant 2, 1, 6, 3. सिर्फ ये symbol change कर देना, ऐसा parallel sign. Now, जब parallel sign दे दोगे, then it means we can expand it by using cross multiplication method. That is 2 into 3, 6. Minus 6, this is equal to 0. So that means whether this matrix is singular or non-singular, this is a singular matrix because the condition of singular matrix is determinant of A is equal to 0, whereas the condition of non-singular matrix is determinant of A is not equal to 0. Okay, now come to the point, adjoint of a matrix. Now what is adjoint of a matrix? Sirf suno abhi, मैं बोल रहा हूँ जो ठीक से सुन लो. एडजोइंट ऑफ ए मैट्रिक्स मीन्स द एडजोइंट ऑफ ए स्क्वायर मैट्रिक्स ए, कैपिटल लेटर ए, इज इक्वल टू ए आई जे ऑफ ऑर्डर एन इंटू एन. एन इंटू एन क्यों लिखा? बिकॉज इट इज अ स्क्वायर मैट्रिक्स. सो सिंस इट इज अ स्क्वायर मैट्रिक्स, दैट मीन्स एम इक्वल टू एन होगा. सो वी कैन रिप्लेस एम बाई एन. यस, सो द एडजोइंट ऑफ ए स्क्वायर मैट्रिक्स ए इज इक्वल टू मैट्रिक्स ए आई जे n into n is defined as the transpose of the matrix formed by cofactors of the elements. Adjoint of a matrix ka definition kya hai? The adjoint of a square matrix, this is a square matrix, is defined as the transpose. What do you mean by transpose? Transpose means interchanging rows and columns. The transpose of the matrix formed by what? Cofactors. Yesterday I have discussed about cofactors. Cofactors of the elements A I J. मतलब ये
जो मैट्रिक्स के अंदर एलिमेंट्स हैं, ये सब एलिमेंट्स का कोफैक्टर निकाल के उसका ट्रांसपोज करने से ही एडजॉइंट मिलेगा। ठीक है, क्या बोला मैं, एक मैट्रिक्स दिया रहेगा। इन ऑर्डर टू फाइंड द एडजॉइंट ऑफ दैट मैट्रिक्स, फर्स्ट ऑफ ऑल यू हैव टू फाइंड द कोफैक्टर्स ऑफ ईच एंड एवरी एलिमेंट्स, एंड आफ्टर दैट यू हैव टू ट्रांसपोज दोज कोफैक्टर्स, देन ओनली यू विल गेट द एडजॉइंट। ठीक है, एंड फॉर एडजॉइंट ऑफ ए मैट्रिक्स ऑल्सो द गिवन मैट्रिक्स मस्ट बी ए स्क्वायर मैट्रिक्स। व्हाट इज स्क्वायर मैट्रिक्स? इक्वल नंबर ऑफ रोज एंड कॉलम्स। लेट अस टेक वन एग्जांपल, हाउ टू फाइंड द एडजॉइंट ऑफ ए मैट्रिक्स। वेरी इजी एग्जांपल आई गिव, से ए इज इक्वल टू, कैपिटल लेटर ए इज इक्वल टू, पहले मैं टू टू इंटू टू का दे देता हूँ, टू इंटू टू मैट्रिक्स का, टू थ्री टू वन माइनस वन सेवन। ओके, सो दिस इज टू इंटू टू स्क्वायर मैट्रिक्स। फाइंड द एडजॉइंट, फाइंड द एडजॉइंट ऑफ ए मैट्रिक्स। एंड वन मोर थिंग, एडजॉइंट ऑफ ए मैट्रिक्स इज डिनोटेड बाय ए डी जे ऑफ ए, शॉर्ट फॉर्म ए डी जे। ए डी जे मीन्स शॉर्ट फॉर्म ऑफ एडजॉइंट। ओके, एडजॉइंट ऑफ ए, ए मतलब अगर मैट्रिक्स में यहाँ पे ए है तो ए लिखो, अगर मैट्रिक्स में यहाँ पे डी है तो डी लिखो। ओके, सो ए डी जे इज द शॉर्ट फॉर्म। सो एडजॉइंट ऑफ ए मैट्रिक्स इज डिनोटेड बाय ए डी जे, ए डी जे ऑफ ए। ओके, सो ए इक्वल टू टू वन माइनस वन सेवन इज गिवन। फाइंड एडजॉइंट ऑफ ए, फाइंड एडजॉइंट ऑफ ए। तो अभी एडजॉइंट निकालने के लिए क्या है, फर्स्ट ऑफ ऑल यू हैव टू फाइंड द कोफैक्टर्स ऑफ ईच एंड एवरी एलिमेंट। सो हाउ मेनी एलिमेंट्स आर देयर? देयर आर टोटल फोर एलिमेंट्स। सो फर्स्ट ऑफ ऑल यू हैव टू फाइंड द कोफैक्टर्स। नाउ व्हाट डू यू मीन बाय कोफैक्टर? कोफैक्टर का फॉर्मूला क्या है? मीनिंग नहीं चाहिए, कोफैक्टर का फॉर्मूला क्या है? कल दिया था मैं, माइनस वन टू द पावर आई प्लस जे इंटू एम आई जे। एम आई जे क्या रिप्रेजेंट करता है? माइनर ऑफ द एलिमेंट। सो लेट अस टेक द फर्स्ट एलिमेंट। फर्स्ट एलिमेंट क्या है? टू। इन ऑर्डर टू फाइंड द कोफैक्टर, फर्स्ट यू हैव टू फाइंड द माइनर। विदाउट माइनर वी कैनॉट फाइंड कोफैक्टर, राइट? ओके, सो फर्स्ट एलिमेंट इज टू। व्हाट इज द ऑर्डर ऑफ दिस एलिमेंट? वन वन ना, मतलब फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम है, ऐसे रिप्रेजेंट करो। सो हियर ए वन वन इज इक्वल टू टू, देन एम वन वन विल बी, हाउ कैन वी फाइंड माइनर? बाय डिलीटिंग द पोजिशन ऑफ द एलिमेंट। सो आफ्टर डिलीटिंग द पोजिशन जो एलिमेंट्स बचा रहेगा वही होगा वो एलिमेंट का माइनर। सो हियर एम वन वन इज सेवन, देन कोफैक्टर विच इज डिनोटेड बाय आइदर कैपिटल लेटर सी और कैपिटल लेटर ए, वो भी मैं बोल दिया था कोफैक्टर। सो सी वन वन, सी वन वन इज इक्वल टू, दिस इज कोफैक्टर। ओके, फॉर्मूला क्या है? दिस इज द फॉर्मूला, माइनस वन टू द पावर, व्हाट इज द वैल्यू ऑफ आई? आई इज वन, जे इज ऑल्सो वन, इंटू एम आई जे। एम आई जे, व्हाट इज एम हियर? मतलब माइनर क्या है यहाँ पे? माइनर का वैल्यू सेवन है। सो माइनस वन टू द पावर टू इज वन, वन इंटू सेवन इज सेवन। ओके, देन ए वन टू, वन टू मीन्स नेक्स्ट एलिमेंट, नेक्स्ट एलिमेंट इज वन, द पोजिशन ऑफ वन इज फर्स्ट रो सेकेंड कॉलम, इसीलिए वन टू लिखा। सो एम वन टू, डिलीट द पोजिशन ऑफ दिस वन, तो हो जाएगा माइनस वन। तो फिर सी वन टू क्या होगा? माइनस वन टू द पावर वन प्लस टू इंटू माइनर, माइनर कितना मिला? माइनस वन। सो माइनस वन इंटू माइनस वन इज इक्वल टू वन,